भाई नाई की दुकान पे गया था। क्यों, किस लिए, कैसे, ऐसे नहीं हो सकता। बाल कटवाने के लिए वहां से कंगा उड़ा लाया। अरे नहीं, असंभव, असंभव, असंभव। चुपचाप यो जोगिंदर, थारा भाई जोगिंदर इतने मस्त हेयर स्टाइल करेगा अब इस कंगे से। और अभी तो रुको, क्लाइमैक्स अभी बाकी। इतने बाल खड़े करूंगा जाल लगा लगा के इस कंगे से, किसी ने सोची नहीं होगी। भोसड़ी के अंदर से खोल के बजा देंगे, तुझे पता भी नहीं चलेगा।